ले लेंगे चलो। अच्छा अब की बार हम कुनाली के लिए ले रहे हैं कार। ठीक है। तो हम कंफ्यूज है, देखो कितनी बड़ी कार है ये। या फिर ये वाली या फिर वो वाली। कंफ्यूज हो रहे हैं, ये वाली नहीं, ये वाली नहीं, कौन सी लें? इसमें और कौन से कलर मिलेंगे? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। फाइनल ना, दोनों फाइनल ना। भाई दोनों फाइनल मस्त लग रही है। गाइस ये दोनों लेते हैं कुनाली के लिए दोनों। भारी उठा लो। बस हवा निकल गई। यही नहीं, अभी और सुनिए। फिर उसको ये गन पसंद आ रही है, देखो कितनी मस्त लग रही है। ये देखो ना कॉम्पैक्ट सी मस्त। चलो पहला टारगेट बन चुके हमारा।